नुकसान अभी भी बहुत हो रखा है, उसको सामान्य होने में भी काफ़ी दिन लगेगा। सड़कें पूरी की पूरी बह गई हैं, भूस्खलन हो गया है, नदियों ने अपना मार्ग बदल दिया है, गांव के गांव जो है उससे प्रभावित हुए हैं, पुल टूट गए हैं, खेतों को किसानों को भी बहुत बड़ी हानि हुई है।